आज आपदा राहत ड्यूटी में जो चॉपर लगा हुआ था और नगवाड़ा के पास जो है उसको किसी टेक्निकल कारण से इमरजेंसी लैंडिंग करनी पड़ी होगी। क्या टेक्निकल कारण रहा होगा वो बात का विषय है, लेकिन ये है कि सब सेफ़ हैं और पायलट ने सूझबूझ दिखाकर टेक्निकल इमरजेंसी लैंडिंग जो है वहाँ पर टाइम पर कर दी। जो लैंडिंग हुई है सर, ये किस जगह पर हुई है? क्या मतलब लोकेशन क्या रही होगी? ये एग्जैक्ट लोकेशन इसका चीवा के जो चीवा के लिए ले जा रहा था नगवाड़ा के पास आपदा रहा, तो एग्जैक्ट लोकेशन नगवाड़ा के पास कोई स्पेसिफिक कोऑर्डिनेट वाइज नहीं है, बट नगवाड़ा के पास ही लिया नगवाड़ा। इसमें पायलट की जानकारी है अभी और